हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया है, हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा GOIT जो 939 पोस्ट कोड है, इसका जो स्किल टेस्ट हुआ था वो आ चुका है। तो यहाँ पे हम डिटेल में देखेंगे कि जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है आज इनका 9 तारीख को। तो आप देखिए, हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट कंडक्ट बाई अगस्त टू 9 सितंबर के बीच में हुआ था फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ 295 पोस्टें थी। जनरल की 113 थी, जनरल EWS की 35 थी, जनरल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 5, SC अनरिजर्व्ड की 51 और SC BPL की 10, SC वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की 2, SC अनरिजर्व्ड की 11, ST BPL 3, OBC अनरिजर्व्ड 51, OBC BPL 12, OBC वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर 2, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पोस्ट कोड 939। तो यहाँ पे हम ज़्यादा डिटेल में देखें, ये देखिए, ऑन द बेसिस ऑफ द मेरिट ऑफ रिटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट हेल्ड ऑन हुआ था जो 24/4/2022 को। टोटल इसमें 29-79 कैंडिडेट वर कॉल्ड 110 के रेशो में बुलाया था इन्होंने टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए, विच वॉज कंडक्ट 22 अगस्त टू 9 सितंबर। आउट ऑफ 29-79 कैंडिडेट 2818 कैंडिडेट अपीयर इन द टाइपिंग स्किल टेस्ट। 171 कैंडिडेट इसमें मतलब अपसेंट रहे। आउट ऑफ 2818 कैंडिडेट 2370 कैंडिडेट 2300 ने क्वालिफाई किया है द टाइपिंग स्किल टेस्ट इन इंग्लिश और हिंदी। फर्दर आउट ऑफ 2370 कैंडिडेट 909 कैंडिडेट in the ratio of 1314 bearing the following roll number in their respective category have been provisionally shortlisted for further selection process evaluation process। तो फ्रेंड्स, मैं आपको एक रोल नंबर बताऊंगा, इसमें कोई भी आपको PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं है। बट फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपको जितने भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आती है हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा दी जाती है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़े थोड़े अपने पिक्सल बढ़ा लें फ्रेंड्स। अगर आपको नहीं दिख रहा, कोई आपको टेलीग्राम और PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। ये थोड़ा ये देखिए फ्रेंड्स, 93900053 से लेकर 93901213 तो अपने नंबर चेक करके वीडियो को पॉज कीजिए और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट है आपका दूसरा पेज है। थोड़ा मैं इसको तो मुझे इसको जूम करना पड़ेगा फ्रेंड्स। ये सेकंड पेज है फ्रेंड्स, 939012 524 से लेकर और लास्ट में नंबर है 9390367793। तो फ्रेंड्स, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं इसकी ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ थोड़ी, अगर आपको दिख नहीं रहा। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, पहला पेज और दोबारा से दिखा देता हूँ मैं आपको। ये लिख लीजिए फ्रेंड्स, 93900053 से लेकर 93901213 सेकंड पेज आ गया फ्रेंड्स, 939012 से लेकर 9390367793। थर्ड पेज की तरफ चलते हैं अब हम। देख लीजिए फ्रेंड्स, 93903703 से लेकर और 93906480। उसके बाद है फ्रेंड्स आपका 9390655595 से लेकर और 93909598 तक। तो फ्रेंड्स, अभी इसका मतलब इवैल्यूएशन भी होगा, वो भी आपको बताऊंगा। इसमें पूरा डिटेल नोटिफिकेशन है ये। और आप चैनल को सब्सक्राइब कर रखें। जैसे ही मतलब इतने सारे कैंडिडेट है तो 1 तारीख मतलब एक ही दिन तो होगा नहीं सबका इवैल्यूएशन प्रोसेस, तो इसमें डेट बताई हुई है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट पेज। ये लास्ट पेज है। 909 कैंडिडेट को उन्होंने सेलेक्ट किया है फ्रेंड्स, मतलब इवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए। 93909601 से लेकर और 9391184645 आप देख सकते हैं। अब देख लीजिए, टोटल 909 कैंडिडेट है। 15 मार्क्स इवैल्यूएशन प्रोसेस विद रिस्पेक्ट टू द सक्सेसफुल कैंडिडेट विल बी कंडक्ट 5 to 15 दिसंबर। तो फ्रेंड 5 से 15 दिसंबर 2022 के बीच में आपका मतलब इवैल्यूएशन प्रोसेस होएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन HPSC हमीरपुर 10 बजे से होएगा शुरू। द रिजल्ट हैज़ बीन डिक्लेयर सब्जेक्ट टू द फाइनल आउटकम ऑफ रिलेटेड पेंडिंग कोर्ट केस इन द मैटर एंड द ब्रेकअप ऑफ द पोस्ट इज टेंटेटिवली विच इज सब्जेक्ट टू द रिसिप्ट ऑफ रिसीव्ड रिक्वेस्ट फ्रॉम द कंसर्न डिपार्टमेंट। तो ये बताया उन्होंने कुछ, तो आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ ले कि क्या बताया हुआ है। ये मुझे कुछ समझ तो आ नहीं रहा कि कौन सा कोड काट का बता रहे हैं कुछ। तो फ्रेंड्स, आपके अपने साथ जितने भी आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपका आधार कार्ड हो गया, हिमाचली हो गया, और जो आपका 12th का सर्टिफिकेट है, कंप्यूटर का जो उन्होंने मांगा था या कुछ भी जो भी उन्होंने मांगा था RNP रूल के हिसाब से, और उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, और हिमाचली हो गया, आधार कार्ड हो गया, और हमीरपुर बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके जब आपने फॉर्म भरा था उसको डाउनलोड करके और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और फोटो स्टेट करके और फोटो स्टेट को सेल्फ अटेस्टेड करके 5 से और 15 दिसंबर के बीच में होएगा 10 बजे हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस पहुंच जाए। तो जैसे ही मतलब कोई इसमें डिटेल बताएंगे ना कि इन रोल नंबर का इस बार को है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें
तो फ्रेंड्स ये था नोटिफिकेशन हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा JOIT 939 का टाइपिंग का रिजल्ट आ चुका है। सो कॉन्ग्रेचुलेशन, इलेक्शन से पहले ही आ गया, बस अब आपका स्टार्ट होना है 5 to 15 दिसंबर। सो फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड ऑल्सो प्रेस द ऑल नोटिफिकेशन बटन फॉर फर्दर अपडेट। सो थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।